हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि टेक्नो कैमोन 20 फ़ोन में आप लोग साउंड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक टेक्नो कैमोन 20 फ़ोन है और इस फ़ोन में आपको साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, आपके स्पीकर से जो अगर साउंड नहीं आ रहा है, कॉल आने पर साउंड नहीं हो रहा है, या नोटिफिकेशन आने पर साउंड नहीं आ रहा है, या स्क्रीन को लॉक करो तब भी साउंड नहीं आ रहा है, चार्जिंग में लगा रहो अपने फ़ोन में तब भी साउंड नहीं आ रहा है, तो कैसे आप लोग अपने फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो गाइस। तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा नीचे ही एक ऑप्शन मिलेगा गाइस, साउंड एंड वाइब्रेशन का। तो इस साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन मिलेगा। अगर आपके फ़ोन में ये ऑन है, इसको क्लिक करके ऑफ कर दीजिए, क्योंकि डू नॉट डिस्टर्ब ऑन होने से भी आपके फ़ोन में साउंड नहीं आता है। उसके बाद यहाँ पर वॉल्यूम एडजस्ट करने के लिए ऑप्शन है गाइस, इन सबको रखना है। जब आप लोग इन सबको फुल कर दोगे तो आपका साउंड इंक्रीज हो जाएगा और साउंड प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर से कुछ भी रिंगटोन वगैरह लगा दीजिए गाइस। अगर रिंगटोन सेट नहीं करोगे आप लोग तो आपका साउंड नहीं आएगा कॉल आने पर। तो सिम 1 रिंगटोन, सिम 2 रिंगटोन, नोटिफिकेशन साउंड रिंगटोन, इन सबको जो आप लोग सेट कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको एक ऑप्शन मिलेगा नीचे एडवांस ऑप्शंस का, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं डायल पैड टोन, स्क्रीन लॉकिंग साउंड, चार्जिंग साउंड, टच साउंड, इन सबको अगर ऑन करना है तो यहाँ पर से आप लोग ऑन कर सकते हो। अगर आपको कुछ साउंड नहीं चाहिए, जैसे कि डायल पैड टोन जो नहीं चाहिए, तो इसको ऑफ भी कर सकते हो। तो ऐसा करने से भी आपका चार्जेस साउंड वगैरह आने लग जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने टेक्नो कैमोन 20 फोन में साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।